अस्सलामुअलैकुम केजी क्लास पर इंग्लिश बुक्स रावाखले और कुलोए के पेज नंबर 17 पकी रावाड़वे संग चिमंगा मख के लेक्चर की द ए वाला साउंड वीलू उस पमंगा द ई साउंड वायु ए ई आई ओ यू दी वावल्स का ना द ए साउंड जम पक्यू भी उस पमंगा द ई साउंड वायु दे टोल की गोरे नेट शो बेल पेंसिल पेन की एग दे टोल के नेट केम पमियंस की ईदा बेल केम पमियंस की दा पेंसिल केम पमियंस की दा पेन केम दल दे की दा की केम और एक के चिदे नो स्टार्ट की मंगसरा ई रागले नो दा टोल मंगसरा ई साउंड्स दी अनेट एक जाल अनेट एक जाल अ बिल एक घंटी अ बिल एक घंटी अ पेंसिल एक पेंसिल अ पेन एक कलम अ पेन एक कलम a key एक चाबी a key एक चाबी एन एक अंडा संग चिमाता तवीरू च स्टार्ट की कलम सर वावल राशि ब्या वावर सर मंगा एन लगो जो कदी सर एन दे बाकी सर एदा और दे द्वाड़ो मीनिंग मंग सर राजी एक जाल एक बिल एक घंटी एक पेंसिल एक कलम एक चाबी एक अंडा उस गुरे तासु दा टोल पदी बुक की याद के और बिया तासो पल नोटबुक रावाले और अगी की राइटिंग के उस तासो बोर्ड तरफ तो उगोरे अवल बतासो उली के अनेट ANET दा टोल बतासो स्मॉल उली के महामख वर्ड त मीनिंग उली के एक जाल अनेट एक जाल चिदा तासो राइट के बिया बोली के अबिल ए बम स्मॉली बी बम स्मॉली ई और एल चिदी अगबम स्मॉली टोल वमंग सरा स्मॉली एक घंटी अ बिल एक घंटी ब्या बोली कुमंगा अ पेंसिल एक पेंसिल दा बताओ सो पयो पेज बांधे राइट के बस यो जले राइट के ब्या बताओ सो पबल पेज बांधे राइट के अ पेन एक कलम अ पेन एक कलम अ की एक चाबी अ की एक चाबी एन एक अंडा एन एक अंडा दास तासो क्लास वर्क थे तासो पप्पा फुल इंग्लिश नोटबुक की दा उली के और दी मीनिंग और दा टोल बतासो याद के